एक बार हुआओं में एक साथ 3 हिरण पाए गए जिनकी मौत की वजह वो खुद थे। दरअसल मेटिंग सीजन के टाइम इनके हार्मोन्स की मात्रा इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि ये हद से ज्यादा अग्रेसिव हो जाते हैं और यही अग्रेसिव इनकी मौत की वजह बनती है। असल में जब भी किसी नर हिरण को मादा हिरण दिखती है तब ये इसे इम्प्रेस करने के चक्कर में आपस में लड़ते रहते हैं और लड़ाई के दौरान इनके सिंग आपस में फंस जाते हैं। जब ये खुद से नहीं निकल पाते हैं तो दोनों ही अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। कई बार तो इनके दिमाग में ऐसी चर्बी चढ़ी होती है कि ये रास्ते में मरे पड़े हिरण से भी भिड़ जाते हैं और नतीजा आप खुद देख लीजिए। कभी कभी इनका नसीब अच्छा होता है तो इनको कोई भले इंसान मिल जाता है जो इनके सींग काट कर इनको बचा लेते हैं, नहीं तो वहीं पर भूखा प्यासा रहकर मरने का इंतजार करना पड़ता है।